पियो। पोटी थोड़ी है। अरे गिरेगी बेटा, पी ना बेटा जल्दी से। बेटा 5 इयर्स की हो गई और ये देखो 1 ईयर का। ये उंगली मार रहा है दवाई के अंदर से। वो देख लो, ये देखो दवाई देते हैं इसको। ये दवाई मांग मांग के ले रहा। वो तो कितनी उल्टी कर बेटा, तो उल्टी कर। इसको देखो यहाँ पर, देखो ये दवाई पकड़ पकड़ के पी रहा है यहाँ पर। ये 1 ईयर का बेबी है, इसको छोटा जगह लिया है। 1 ईयर का बेबी है। और उसको देखो, है ना, कैसे बोलते हैं आप? ठीक हो रही हो ना? अभी 6 ईयर की होने वाली बेबी हमारी, मैं ठीक और हो वो अब तक पी नहीं पा रही। बोलो। किन्नू हमारा ब्रेव बॉय, तानिया हमारी वीक गर्ल। अरे पियो। फिनिश हो गया बेटे, फिनिश बच। देखो अरे जल्दी पियो। देखो और मांग रहा। जल्दी पियो, एक्टिंग मत जल्दी दे कर। बेटे, मेरे को रख के आनी है। अरे दवाई क्या दी यार, इसको और चाहिए। ओ तानिया अंदर कर, मुंह पर कर, मुंह पर कर। उल्टी क्या देखना नहीं क्या करता हाल में आपका। आराम में सो के रूम में। मैं ठीक हो जाऊंगी, मैं ठीक हो जाऊंगी, मैं ठीक हो जाऊंगी। मैं उल्टी करके सफाई करूंगी। बोल। पापा सफाई करेंगे, मैं नहीं करूंगी। पापा थोड़ी सी बेटे। ये दवाई मांग रहा है, ये दवाई दे। इसको दवाई और चाहिए। ये देखो तानी तो पूरी बॉटल पी जाए। ये नशेड़ी छोटा बड़ी नशेड़ी है। नहीं दे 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 दे। टा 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 नहीं दे दे। बस ऊपर मुंह करो। swallow करो। क्यों दीदी को हक करके आओ। बस थोड़ी सी, मम्मा बहुत अच्छी है, मम्मा बहुत अच्छी है, मम्मा बहुत बस अच्छी है। थोड़ी सी रह गई बेटे। तानिया बस वन एक जल्दी से पियो, किन्नू को ढक्कन देना फिर। जल्दी से नहीं पियो ना। पता नहीं मालूम बेटे, इसको वन सिप में पी ले फटाफट। देख वो भी आ रहा है फिर। पी ले मेरा बेटा। तानिया तो बहुत गुड गर्ल है। किन्नू तू बंद कर। ले लो उससे। तानिया मैं वीडियो बना रहा हूँ, वोमिट करोगे सब देखेंगे वोमिट करते हो। कुछ सोच नहीं, के ऐसे रहना। डकार आता है छोटू से। सोच के लो बेटा। करके जो आता है ना, मम्मा के अंदर उधर को लेके दवाई गिरा दे। नहीं गिराएगा वो, आपकी माउथ वो दवाई पीने के लिए आया है, उसको दवाई पीनी है। गिराएगा नहीं। तानिया अच्छे से ऐसे कर लेना, ठीक है? कर लो बस। ब्रेव गर्ल तानिया, बहुत ब्रेव है। निशान चल दे दिया बस। बस और बस से थैंक यू मम्मा। गंदी मम्मा, मम्मा क्या बेकार दवाई लाए हो आप? बात ही नहीं करना है ऐसे गंदे बच्चे से। आपको तो दवाई पिला रही मम्मा, आपको ध्यान रख रही है, मम्मा गंदी बोल रही है।